अस्सलामुअलैकुम एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल बेक एंड बाइट विद रिदा। आज की हमारी रेसिपी है चाइनीज़ पकोड़े। मैंने सोचा आज बारिश हो रही है तो क्यों ना पकोड़े बनाए जाएं। तो हम सबसे पहले लेंगे एक बाउल बड़ा सा, उसमें डालेंगे 1 कप जूलियन कट कैबेज, एक मीडियम प्याज जूलियन कट, 1 कैप्सिकम, 1.5 मीडियम साइज्ड कैरेट, इसको मैंने श्रेड किया है ताकि आसानी से कुक हो जाए, और 2 मीडियम साइज आलू, इनको भी मैंने श्रेड किया है। सारी सब्जियों को हम करेंगे मिक्स। हम इनमें डालेंगे 2.5 टेबलस्पून बेसन, 1.5 टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर एंड 2 टेबलस्पून मैदा। अब हम इनमें डालेंगे स्पाइसेस। सबसे पहले सॉल्ट 3/4 टीस्पून, वाइट पेपर 1/2 टीस्पून, ब्लैक पेपर 1 टीस्पून, सोया सॉस 1 टेबलस्पून, चिली सॉस 1.5 टेबलस्पून, विनेगर 1 टेबलस्पून। फिर हम इसमें डालेंगे हाफ चिकन क्यूब। आप चिकन पाउडर भी डाल सकते हैं बट ज़्यादा नहीं डालना क्योंकि ऑलरेडी हमने सॉल्ट डाला हुआ है, क्योंकि इसमें सॉल्ट ज़्यादा होता है। इसको हम करेंगे मिक्स बट डोंट ऐड वाटर, सोचना भी मत। इसके बाद हम करेंगे ऑयल को गरम और इनको हम करेंगे डीप फ्राई फॉर अबाउट 2 मिनट्स और अंटिल दे आर गोल्डन ब्राउन। फिर हम इनको निकाल देंगे एंड वॉला दे आर रेडी। दे आर सो टेस्टी। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा एंड डू check them out and tell me how they are, and thank you. Don't forget to like, share, comment and subscribe. Allah Hafiz.